मैडम, जो मैंने ईयरबड्स दिए थे तो अभी ठीक हो गया? हाँ, वो कम्प्लीटली रिप्लेस हो गया है। आपका न्यू ईयरबड्स भी आ गया है। ये आपका न्यू ईयरबड्स। बहुत बहुत थैंक यू। नींद मिल गया मुझे, ये तो और बढ़िया हुआ। 1 साल पूरा पूरी होने को आ गया था और 2-4 दिन बाकी था, तो ओप्पो ने मुझे न्यू रिप्लेसमेंट दे दिया और मुझे बहुत खुशी हुआ। मैंने इसको फ्लिपकार्ट में परचेस किए थे और अभी कुछ प्रॉब्लम के दौरान सर्विस सेंटर में आए तो देखे कि वो लोग मुझे न्यू रिप्लेसमेंट दे दिए। इसके लिए बहुत बहुत थैंक यू ओप्पो को और इस सर्विस सेंटर को। दादी, इसको ओपन करिए। बैठिए मैम। एकदम पूरा सील पैक। इसको यहीं पर रखते हैं और अंदर देखिए यहाँ पर फिर से मुझे नया मिल गया जो एक्स्ट्रा वाट्स होते हैं, और इसके अंदर है ओप्पो का थैंक यू लेटर बहुत सारा। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। देखिए एकदम नया ईयरबड्स। इसके लिए ओप्पो को बहुत बहुत थैंक यू।